इस वीडियो की कमेंट के मजा लो और अच्छे लगे तो लाइक ठोक कर जाना। और बताओ, चाय पी ली या सेंड कर दूं? बताओ बताओ। तो चलिए शुरू करते हैं। हम चाय नहीं पीते, दूध ही सेंड कर दो। दूध में जो मजा है वो चाय में कहाँ। बात तो सही है। मुझे तो दूध पीने की आदत है। खाओ माँ कसम। दूध भेज दो, चाय बना लेंगे। दूध की चाय हो तो भेज दीजिए। और क्या सेंड कर सकते हो मैडम जी? जा पूछ क्या।